100% चैलेंज देकर कहता हूँ कि सर्दी खांसी निकल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपको कितनी भी ज़्यादा सर्दी खांसी हो वो एक रात में निकल जाएगी। और ये इलाज बिल्कुल ही घरेलू है और घरेलू चीज़ों से बना है, तो कोई भी इस इलाज को गलती से भी मिस मत करना। मैं आपको ये इलाज 1 मिनट के अंदर बताने वाला हूँ। तो फिर चलो दोस्तों, जल्दी से इस इलाज को शुरू करते हैं। इस इलाज के लिए आपको वेखन पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। आपको 2 से 3 चम्मच वेखन पाउडर लेने हैं और उसमें बस थोड़ा सा पानी मिलाना है और उसे अपने माथे पे, गले पे, छाती पे और नाक के नीचे लगाकर सो जाना है। अगर आपने ये इलाज रात में सोते समय किया तो भाई मैं आपको पूरी गारंटी देकर कहता हूँ कि एक रात में आपकी सर्दी खांसी गायब हो जाएगी। और इस इलाज की मदद से मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स को फ़ायदा हुआ है। और जाते जाते आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को एक लाइक कर दो।